अगर आपको खुश खांसी है या बलगमी और रेशे वाली खांसी है तो कौन सी खांसी के लिए कौन सा सिरप आपके लिए परफेक्ट रहेगा। आज की इस वीडियो में हम आपको इसी बारे में तफसील से बताएंगे कि कौन सी खांसी के लिए कौन सा सिरप बेस्ट रहता है। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सिरप हेड्रालिन की। हेड्रालिन बेसिकली दो किस्म के होते हैं, एक होता है हेड्रालिन डीएम और एक होता है हेड्रालिन प्लेन सिरप। हेड्रालिन डीएम सिरप जो होता है ये होता है ड्राई कफ या खुश्क खांसी के लिए। इसके अलावा हेड्रालिन प्लेन जो सिरप होता है वो होता है बलगमी खांसी या रेशे वाली खांसी के लिए, मतलब अस्थमा या सांस लेने में अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा हो तो उसके लिए होता है हेड्रालिन प्लेन सिरप। लेकिन खुश्क खांसी के लिए आपने सिर्फ हेड्रालिन डीएम सिरप इस्तेमाल करना है। अब हम बात करते हैं हेड्रालिन डीएम सिरप की खसूसियात, यानी इसके फ़वाइद, इसके नुकसानात या इसके साइड इफ़ेक्ट, इसका तरीका इस्तेमाल क्या है और किस किस्म की खांसी में हेड्रालिन डीएम सिरप का इस्तेमाल किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं हेड्रालिन डीएम सिरप की जो बेसिक चीज़ें हैं उनके बारे में। हेड्रालिन डीएम सिरप 120 ml की पैकिंग में मार्केट में मौजूद है और इस वक्त जो इसकी कीमत है वो है 82 रुपये। ये आपको पाकिस्तान के हर छोटे बड़े मेडिकल स्टोर या फार्मेसी से बआसानी मिल सकता है। ये सल फार्मा की प्रोडक्ट है और हेड्रालिन डीएम पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले सिरप्स में से एक है। अगर बात करें हेड्रालिन डीएम सिरप के साल्ट की तो इसमें दो दवाएं इस्तेमाल की जाती हैं, यानी दो फार्मूला या दो साल्ट का कंपोजिशन है। जो पहले नंबर पर इसमें साल्ट इस्तेमाल होता है वो है डाइफिन हाइड्रामाइन और दूसरे नंबर पर है डेक्स्ट्रोमेथार्फिन। तो दोस्तों डाइफिन हाइड्रामाइन क्या है? डाइफिन हाइड्रामाइन बेसिकली एंटी एलर्जिक या एंटी हिस्टामिन होता है। ये नज़ला ज़ुकाम, छींकों का आना, आँखों से पानी बहना, गले में खराश या गले में किसी खराश हो तो उसके लिए बहुत मुफीद होता है। यानी कि कॉमन कोल्ड के जो बेसिक सिम्टम्स होते हैं उसके लिए डाइफिन हाइड्रामाइन साल्ट बहुत ज़बरदस्त और बहुत मुफीद होता है। इसके बाद अगर बात करें हम डेक्स्ट्रोमेथार्फिन, तो ये खांसी को दबाने का काम करता है। खांसी को दबाने से क्या मुराद है? ये आपके दिमाग में एक्ट करता है और खांसी आने की जो बेसिक वजह होती है उसको दबा देता है या उसको कम कर देता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो का मकसद आपको हेड्रालिन और हेड्रालिन डीएम सिरप का फ़र्क बताना था। यानी अगर आपको रेशे या बलगम वाली खांसी है तो इस सूरत में अगर आपने हेड्रालिन डीएम सिरप इस्तेमाल कर लिया है तो ये आपको फ़ायदा नहीं देगा बल्कि उल्टा नुकसान करेगा, क्योंकि हेड्रालिन डीएम सिरप का काम खांसी या कफ को कंप्रेस करना, दबा देना है। अगर आपकी छाती या चेस्ट पर रेशा है और आपने हेड्रालिन डीएम सिरप इस्तेमाल कर लिया है तो ये जो है आपके रेशा को खारिज नहीं करेगा बल्कि आपकी चेस्ट पर उसको जमा देगा, यानी आपको चेस्ट इन्फेक्शन हो सकता है। इसीलिए हेड्रालिन डीएम सिरप सिर्फ खुश्क खांसी के लिए इस्तेमाल करना चाहिए, ना कि रेशे या बलगम वाली खांसी के लिए। दोस्तों अगर इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो साइड इफ़ेक्ट में इससे जो होता है आपका मुंह खुश्क हो सकता है, सर भारी हो सकता है, गनूदगी हो सकती है। इसके साथ साथ कुछ लोगों को चक्कर भी आ सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। इसके साथ ही मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।